हेलो, कैसे आप सभी लोग। वेलकम बैक टू बैटर गेमिंग। तो आज हमारे पास दो मिशन है। एक तो आपको दिखा देता हूँ, एक तो ये जगह है मिलिट्री बेस का फर्स्ट बेस, और ये मिलिट्री बेस का सेकंड बेस। यहाँ पे हमें यहाँ पे इस सेकंड बेस पे तो हमें टैंक मिलेगा, हमें एक वो खोदना है, एक हमें यहाँ पे ये खोदना है, हेलीकॉप्टर ग्लाइडर है। तो आज हमारे मिशन के पास गई है, तो चलो करते हैं, पहले इसको खोदते हैं भाई। प्लीज सब्सक्राइब कर देना मेरे को यार, अगर आपको और भी अच्छी वीडियो चाहिए तो मैं जल्दी जल्दी पहुंचने के लिए मदद करते आपको पिछले तक की एक बार चलाई दे एक बार इतना काम करना हो। सब्सक्राइब कर लीजिए आज, आपको ये सीन अच्छा लगा होता है। इसका टैंक को फोड़ना है, वो बहुत पावरफुल टैंक है, आपको नहीं पता होता। तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे पुलिस पहले से ही है, आपको कभी पीती है तो देखो पुलिस भी पहले से ही है। और ये लो, और बहुत गाड़ी आ चुकी है अभी। सब पहले को वेट गाड़ी को खोल दो। अब अपना मेन काफी टैंक फोड़ना है, ऐसे तो नहीं होगा। इसमें कुछ फोड़ देंगे। हेलीकॉप्टर आ गया भाई। यहाँ पे चलते हैं, यहाँ पे मिशन मिलेगा आपको। तो देखो देखो भाई, टैंक भी आ चुका हूँ मेरे को मारने के लिए। एक गाड़ी वाले सर पहले को मारेंगे अपन। अब कितना बार बार बताऊंगा, हम सही से उठ मत उठ मत मैं कुछ ये देखो गाइस, यहाँ पे दो बंदे कैसे आराम से बैठे हैं। देखते हैं, चलो चलो। ये पुलिस स्टेशन आती है, सबसे पहले हम इसको मारेंगे, फिर मशीन चलाऊंगा। एक मशीन हम इसको फुल मशीन चलाएंगे। मैंने कर दिया यार, बस अपन को इस्तेमाल के लिए मिल गए हैं। तो बस आपने एक बात सोच किया, पीछे पुलिस नहीं लग रही है। फिर सब्सक्राइब कर लेना, एक लाइक बटन दिख रहा है सब्सक्राइब का, उसको टैप कर देना इसी और वीडियो के लिए। थैंक यू फॉर वॉचिंग माई वीडियो, सपोर्ट मी प्लीज यार।